अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुबश्शिर लतीफ़ और आप देख रहे हैं कुकिंग विद मुबश्शिर। आज हम अपने किचन में बनाएंगे पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न बनाने के लिए हमें दरअसल चीज़ों की ज़रूरत है। पॉपकॉर्न चाहिए हमें, पॉपकॉर्न हार्ड वाले होने चाहिए। ये हार्ड वाले पॉपकॉर्न हमें मार्केट से इजीली मिल जाते हैं, इन्हीं से पॉपकॉर्न बनाए जाते हैं। 4 टीस्पून हमें चाहिए कुकिंग ऑयल और नमक चाहिए हमें हस्बे ज़ायका। आइए हम आपको दिखाते हैं पॉपकॉर्न कैसे बनाते हैं। ये बहुत ही इजी तरीका है, आप अपने घर में इजीली बना सकते हैं। हमने पतीला चूल्हे पे चढ़ा दिया और अब हम इसके अंदर कुकिंग ऑयल डाल लेंगे। जी, और साथ में हम इसके नमक ऐड कर देंगे। नमक को हम अच्छी तरह हिला लेंगे और साथ ही हम पॉपकॉर्न डाल देंगे। इनको हमने अच्छी तरह हिला देना है ताकि ये तेल में मिक्स हो जाए। बिल्कुल फ्लेम हमने बिल्कुल तेज़ रखना है नीचे से। अब हम इसको वेट करेंगे जब तक हमारा वो स्टार्ट ना हो जाए फटना पॉपकॉर्न। अब हम इसको कवर कर देंगे, ढाँप देंगे। जी, पॉपकॉर्न हमारे बनना तैयार हो चुके हैं। देखिए कैसे आवाज़ आना शुरू हो गई है बर्तन में से। और हम तब तक इसको ढाँप के रखेंगे जब तक हमें इसमें से आवाज़ आती रहे। जब पॉपकॉर्न बन जाएंगे तो आवाज़ आना बंद हो जाएगी और फिर हम इसको बंद करेंगे। जी देखिए, पॉपकॉर्न हमारे तैयार हो चुके हैं। अब हम आपको डिश आउट करके दिखाएंगे। जी, पॉपकॉर्न को हमने डिश आउट कर लिया है। बहुत ही क्रिस्पी पॉपकॉर्न बने हैं हमारे। आप भी बनाइए अपने घर में। और अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि हमारे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ताकि हमारी वीडियोस देख सकें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।